लाजवाब मटन जो कि मैंने बकरीद पे बनाया था, इसको मैंने पुलाव के साथ खाया जो कि काफी टेस्टी, मजेदार, लजीज बना था। इसको बनाना काफी आसान है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो सबसे पहले मैंने मटन को वॉश कर लिया। अब कढ़ाई में मैंने प्याज को पिंकिश कर लिया, उसमें खड़े मसाले डाले और गोश्त डाल के अच्छी तरह से भून लिया। उसके बाद पिसी हुई प्याज, जिंजर, गार्लिक, हरी मिर्च सब कुछ डाल के उसको अच्छी तरह से भून के गोश्त को निकाल लिया। अब कुकर में मैंने डाला, सारे बेसिक सूखे स्पाइसेस डाले और उसको अच्छी तरह से भून करके उसमें गोश्त जो भुना हुआ था वो डाला। उसके बाद उसको भी भून करके पानी डाल करके और उसमें ढक्कन लगा दिया। 2-3-4 सीटी के बाद गोश्त आपका बेहतरीन सा गल जाएगा और टेस्टी सा लाजवाब मटन तैयार है। आप वीडियो